ये हफ्ता भी दोस्तों धीरे धीरे करके हमसे विदा होने वाला है और आखिरी कुछ चंद टेक न्यूज आपके लिए छोड़ के जाना है जो आपके लिए लेके आ गया हूं आज के एपिसोड में। तो इन्हें जानने के लिए लास्ट तक देखिए वीडियो। मैं हूं अशफाक और अब तक शुरू कर चुके हैं टेक्निकल चार्जर। बिना देरी के शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की और पहली खबर आपको इंडिया से ही बताते हैं। शहरों में जगह जगह आपको कैमरा इंस्टॉल किए हुए मिल जाएंगे, सीसीटीवी कैमरे, जिससे कि निगरानी रखी जाती है क्या हो रहा है शहर के दरमियान में। लेकिन दोस्तों क्या आपको पता है कि सबसे ज्यादा कैमरे दुनिया में कहां लगे हुए हैं? आप सोचेंगे अमेरिका, यूरोप, लेकिन नहीं दोस्तों, आपके अपने मुल्क की राजधानी दिल्ली दोस्तों टॉप पर है जहां पर कि सबसे ज्यादा कैमरे लगे हुए हैं। और तीसरा स्थान भी इंडिया के ही शहर चेन्नई को मिला है। यानी कि दोस्तों संघाई, सिंगापुर और ऐसे शहरों के जो नाम लिए जाते हैं वो टॉप पर नहीं है। आपके इंडिया में ज्यादा कैमरे शहरों में लगाए गए हैं। पिछले साल लॉकडाउन में खबर आई थी कि गूगल रिलायंस जियो में इन्वेस्ट कर रहा है और बाद में वो इन्वेस्ट हो भी गया। गूगल जियो मिलकर दोनों काफी चीजों पर काम भी कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों जियो अकेली कंपनी नहीं होने वाली है जो गूगल के साथ में काम करेगी। एयरटेल में भी अब गूगल इन्वेस्ट करने जा रहा है। टीओआई यानी कि टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट है दोस्तों जिसमें इस बात का खुलासा किया गया है कि दोनों ही कंपनियां टेबल पर इस समय दोस्तों डील को लेकर बातचीत कर रही हैं और आने वाले दिनों में हमें इसको लेकर कुछ सकारात्मक दोस्तों आगे कार्रवाई होती हुई नजर आ सकती है। अब देखते हैं दोस्तों कि कब तक और ये डील कैसे फाइनल होती है। इन्फिनिक्स करने जा रहा है अगले महीने में हॉट सीरीज 11S को लॉन्च, जिसमें कि 2 स्मार्टफोन लॉन्च हो सकते हैं। ये हॉट 10 सीरीज के ही अगले सक्सेसर वर्जन है जो कि लॉन्च होंगे। लेकिन दोस्तों लॉन्च से पहले इन दोनों फोन्स के प्राइस सामने आ चुके हैं। 2 अलग अलग स्टोरेज के हिसाब से वेरिएंट हो गए, 4GB 64GB, 6GB और 64GB। अब आपको प्राइस बता देता हूं। 4GB रैम वाले वेरिएंट के लिए 9,999 रुपए, जबकि 6GB रैम के लिए 10,999 रुपए पे करने होंगे। अब फिलहाल दोस्तों फोन लॉन्च होने दीजिए, देखते हैं कि एग्जैक्ट प्राइस जो लीक हुई है वही निकल के आती है या फिर कंपनी कुछ और रखती है। बहुत से गेमर्स में आपने एंजाइटी डिसऑर्डर जैसी परेशानी को देखा होगा। ये एक दोस्तों बहुत ही दुर्लभ तरह की परेशानी है जिसको अभी तक दोस्तों पूरी तरीके से खत्म करने का, इससे पूरी तरीके से निजात पाने का कोई सही ठोस तरीका नहीं था। लेकिन दोस्तों इसमें एक बहुत ही बड़ा डेवलपमेंट सामने आया है और वो भी ऐसी जगह से जहां पर उम्मीद नहीं की जा सकती है। सऊदी अरब की 18 साल की एक नौजवान लड़की जिसका नाम है राशा अल कहतानी, इन्होंने दोस्तों डेवलप की है एक नई टेक्नोलॉजी जिसकी मदद से गेम में ही अगर वो टूल यूज किया जाए तो गेमर्स को इस एंजाइटी डिसऑर्डर वाली परेशानी से बाहर निकाला जा सकता है। ज्यादा ज्यादा मेगापिक्सल का कैमरा और बहुत ही अनोखी यूनिक डिजाइन, ये सारी चीजें Xiaomi की यूएसपी जैसी नजर आती हैं स्मार्ट फोन्स के मामले में। अब दोस्तों लगातार हर महीने कंपनी कोई ना कोई फोन तो लेके आ ही रही है, चाहे वो रेडमी का हो चाहे वो मी सीरीज का हो। अब दोस्तों इसी साल सेकंड जो 4th क्वार्टर होने वाला है उसमें भी बताया जा रहा है कि कंपनी नया फोन लॉन्च कर सकती है, शायद 12 सीरीज का। अब ये जो मी 12 अगर लॉन्च होता है तो इसके स्पेक्स क्या रहेंगे वो दोस्तों कैमरे वगैरह को लेके कुछ सामने डिटेल आ गई है। बताया जा रहा है 200 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर मिल सकता है, 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 50 मेगापिक्सल का 10x पेरिस्कोप सेंसर भी दिया जा सकता है। अब ये दोस्तों र्यूमर है, फिलहाल तो हकीकत को कुछ पता नहीं। फोन कब तक लॉन्च होगा, कब की इवेंट कंपनी रखती है, डिसाइड करती है और क्या देती है दोस्तों ये तो फ्यूचर में पता चलेगा। लेकिन अभी फिलहाल इससे हम तसल्ली कर सकते हैं। iPhone 12 के 4 मॉडल कंपनी ने लॉन्च किए थे पिछले साल, जिसमें कि मिनी और प्रो मैक्स को छोड़ दे तो दोस्तों बचते हैं iPhone 12 और iPhone 12 Pro। इन दोनों फोन में नो साउंड इशू दोस्तों यूजर्स ने कंप्लेंट की है कि उनको साउंड नहीं मिल पा रहा है, उनके स्पीकर में कोई गड़बड़ है। कंपनी ने इस पर जांच बिठाई और पाया कि ये सही बात है। अब कंपनी ने इंडिया के अंदर इसकी फ्री सर्विस दोस्तों अनाउंस कर दी है। तो आपके पास अगर फोन अक्टूबर 2020 से लेकर अप्रैल 2021 के बीच में बना हुआ मॉडल है तो आप अपने नजदीकी सर्विस सेंटर पर जा सकते हैं और फ्री में अपने ईयरपीस को चेंज भी करा सकते हैं। बिना किसी बहुत ज्यादा ताम झाम के सैमसंग ने साइलेंटली जापान के अंदर एक नया फोन लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है सैमसंग गैलेक्सी A21। इस फोन के अंदर पीछे की तरफ सिंगल रेयर कैमरा दिया गया है, वाटर ड्रॉप नोच में 5 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर दिया गया है और साथ में आपको बता दूं कि इसमें कंपनी ने Exynos 7884
बी चिपसेट यूज किया है। मतलब बहुत कुछ ऐसा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जैसा नहीं है, और लगता है मुझे दोस्तों जापान में भी कुछ खास चलने वाला नहीं है। जो कंपनी एक आध लाख कुछ यूनिट्स बनाएगी वो बिक जाएंगे, और बस धीरे धीरे कंपनी अपना जो उसने कुछ स्टॉक वगैरह वो शायद उसको खत्म करेगी। मुझे लगता नहीं कि इंडिया में दोस्तों ये फोन कंपनी लेके आएगी। YouTube ने इसी साल की शुरुआत में पिक्चर इन पिक्चर फीचर एंड्रॉइड यूजर्स के लिए रोल आउट किया था। iOS यूजर अभी भी इंतजार कर रहे थे, लेकिन अब कल ही कंपनी ने इसको वर्ल्ड वाइड ग्लोबली दोस्तों अनाउंस कर दिया है, इसका अपडेट iOS यूजर्स के लिए। लेकिन यहां पर एक रिस्ट्रिक्शन भी है दोस्तों, अगर आपके पास प्रीमियम सब्सक्रिप्शन नहीं है YouTube का, तो आप इसका एप्पल के आईफोन पर इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। यानी कि आपको प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेना जरूरी होगा, यानी कि एंड्रॉइड यूजर्स अभी भी इसका ज्यादा लाभ उठा सकते हैं। और लास्ट में आपको बताते हैं दोस्तों एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में जो कि आपकी देशभक्ति वाली जो दोस्तों उमंगे है ना, उसको और हवा दे सकती है और लहरें ला सकती है। ट्रू कॉलर की जगह अब इंडिया में अपना भारत कॉलर नाम से एक एप्लीकेशन लॉन्च हो गया है। शुरुआत में दोस्तों धीरे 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 करके 10,000 से ऊपर डाउनलोड्स तो हो चुके हैं फिलहाल एक दिन के अंदर। अब इसमें आपको वो सारे दोस्तों फीचर मिल जाएंगे जो ट्रू कॉलर के अंदर आपको मिलते हैं। मतलब मसलन आप वॉइस कॉल कर सकते हैं व्हाट्सएप की तरह, वीडियो कॉल भी कर सकते हैं दोस्तों, ग्रुप चैट भी कर सकते हैं, बहुत सारे लोगों को जोड़कर एक मीटिंग भी कर सकते हैं। ये सारे फीचर आपको मिल जाएंगे और धीरे धीरे करके अपडेट और भी चीजों के मिलते रहेंगे। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक ट्राई नहीं किया तो एक बार ट्राई करके तो देखिए, कम से कम हो सकता है ये एप्लीकेशन उसको आपको ज्यादा पसंद आ जाए। बाकी दोस्तों फिलहाल आज के एपिसोड में इतना ही। कैसे लगी वीडियो नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेगा और वीडियो साथ, तब तक रखिए अपना ख्याल, जरूर चैनल साथ। हिंदुस्तान जिंदाबाद।